दोस्तों, अमरूद की पत्तियां डायबिटीज़ में लाभकारी तो हैं ही, इसके अलावा इनकी पत्तियां और भी तमाम रोगों की दवा हैं। जैसे दांत दर्द में अगर इनकी पत्तियों को लेकर के उसमें 2 लौंग मिला करके और उसे उबाल करके और उबालने के बाद उसके पानी से कुल्ला किया जाए तो दांत दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त खांसी में भी ये अमरूद की पत्तियां जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं काफ़ी लाभकारी होती हैं। अगर अमरूद की पत्तियों को सुखा करके और उसे कूट करके और उसमें मुलाठी, काली मिर्च, लौंग और अदरक डाल करके और उसके काढ़े को पिया जाए तो खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, खांसी की ये अचूक दवा है।